खांसी दूर करने के घरेलू उपाय नुस्खे। खांसी, बदलता मौसम, ठंडा गर्म खाना पीना या फिर धूल या किसी अन्य चीज से एलर्जी के कारण हो सकती है। खांसी होने पर तकलीफ भी ज़्यादा होती है। आइए हम आपको खांसी से बचने के कुछ आसान उपायों के बारे में बताते हैं। नंबर 1, सौंठ। सौंठ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें। जब 1/4 रह जाए तो इसका सेवन गुनगुना होने पर दिन में 3-4 बार करें, तुरंत फायदा होगा। नंबर 2, गुनगुने पानी से गरारे करने से गले को भी आराम मिलता है और खांसी भी कम होती है। नंबर 3, 1 चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से भी खांसी जल्दी दूर हो जाती है। नंबर 4, 1 चम्मच अदरक का रस में 1/4 शहद, चुटकी भर हल्दी मिलाकर लेने से खांसी जल्दी दूर हो जाती है। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।